सारे घर के काम? कोई देख तो नहीं रहा? सही मौका है ये। कितना सुना सुना के काम करती है, मेरे को ही नजर रखनी देख पड़ती रहा है। छुप छुप कर। यही रखती है दीदी पैसे। हाँ ले लेती हूँ, किसी को पता भी नहीं चलेगा। ये क्या कर रही है? चोरी? देख ये लिया। तो गई बस। अपने जोड़े में लगा लेती हूँ, किसी को शक भी नहीं होएगा। तू देख लेना, ठीक है? सीरियस हो जा। हाँ, हाँ, क्या हुआ दीदी? रोमियो ने आपको कुछ लेते हुए देखा था अलमारी से। नहीं नहीं, मैं क्यों लूंगी? वो तो आप ही बताओ। आप तलाशी ले लो। रहने देते रोमियो, नहीं लिया अब होगा। बोल ही रही है तो ले लेते हैं तलाशी। ठीक है ले लो। रवियर चेक ज्यादा कर। स्मार्ट है। चलो अपने हाथ दिखाओ। सूंघ लेना। ये अंदर क्यों हाथ डाल रही है? हाँ, सीधे रहना। जल्दी कर यार। सुन, मेरे को पता है तेरे बालों में पैसे हैं, 50% मेरा और तू बच अच्छा जाएगी। ठीक है। हाँ तो यहाँ भी टाइम हो गया। मिला? नहीं, गलत फहमी ठीक है। मुझे तो पता था कुछ नहीं है। सॉरी दीदी।